कई बार गुस्सा दिखाकर बाघों को लगता है कि खतरा टल गया और वो अपने खेल में लग जाते हैं, लेकिन तालूम हार मानने वाला नहीं है। हारकर पेंग और सुआ ने तालूम का इलाका छोड़ दिया, लेकिन जीतकर अब वो कुछ निराश सा लगता है। शायद उसे इस नोकझोंक में मजा आने लगा था।